Very good afternoon to all the participants, and thank you so much, ma'am, for this session. Now, since I'm no way comparable to Ajit sir, first of all, so it can be a little, you know, different session for all of you in comparison to the sessions which were held in the morning time. But I will definitely try to give you enough information and demonstration and all that details so that you don't have you don't face any difficulty while developing e-contents, which is the focus of this session is video resources development and basically creation and development of video resources, understanding the concept of video resources and its uses. So just a second. हेलो हेलो जी, एक मिनट, मेरा एक्चुअली वो हैंग हो गया था. मैं पीपीटी खोल रही हूँ, गिव मी वन मिनट. सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस. मेरा फाइल मैनेजर जो है, जो विंडोज खुलती हैं, वही हैंग हो गया था, तो इसीलिए मुझे एक मिनट लग गया. सो नाउ आई विल स्टार्ट विद द स्क्रीन शेयर एंड वी विल फर्स्ट सी अंडरस्टैंड द वीडियो रिसोर्सेज, हाउ वी कैन यूज देम, व्हाट इज देयर नीड. विद दैट वी विल गेट ऑन टू द क्रिएशन ऑफ वीडियो रिसोर्सेज. So I hope now you can see the presentation, the slides. First of all, what is a video resource? We need to understand that before understanding how to use it. So video resource is not simply we are capturing a video through our mobile or through any other device and then using it as a resource. No. Video resource, we consider it as a digital storytelling medium. So here, not only just one type of presentation is visible in terms, it's not just one video there, but there can be a combination of different media files in one particular video resource. So it can be it can have an image, it will have an audio, it will have some sound effects, it will also have infographics, it can also further have some animation part. So a combination of these all will actually become our video resource. So it is not simply just capturing a video is a video resource. So first of all, we have to understand this. So that is why I am using here in the slide word digital storytelling, because when we are going to develop any video resource, there are, it is going to be in combinations.
So if you remember, on the day one when we did OER, I was telling all of you about that now whichever session is coming, you have to create that resource. Say for example, in the graphics session one, when you were introduced to Canva, you have to create an infographic. In the session two, you have to create a mind map. In the session three, you need to create an interactive resource. And today when we are saying you have to create an audio resource. So now with a combination of these, we can actually create our video resource now. We are ready for that because now you have your infographic with you. You have your concept map with you. Audio file is ready. If you have taken, say for example, a common topic across, then we can merge all these and create one digital story to communicate one particular topic to our learners. So this is what a video resource is. Now, what, why we need video resource or where we can use video resources. So we all know that video resources can be used to learn anything and everything, right? It might be, we can see a difference that some people might learn better through the video resource, but some other might learn through better through audio resource. But yes, video resource is one such type of a resource which can be used to learn from anything to everything. Giving you an example, I hope all of you, some of you must be watching cookery videos, new recipes. Some of you must be watching how to handle some device technical problem or whatever problem, say for example, you are facing that in Google Drive, how to do superscript and subscript, right? So you can all these, we what we do is we try to do, if we don't find a function, then we go on Google and search it. And we also see videos. So now, for example, this is a session you are attending in synchronous mode right now, but this will become a video resource for all of you once it is uploaded on the website and you are given a link. So when you start actually doing it, then you can access the video resource again and see what steps were told to you, how to create a video resource, right? So this way we are actually learning everything through this video, educational video or other types of videos which are coming in like on YouTube as a shorts or as a reels, different methods are there. What can be taught through a video? Now, when I say everything, then everything means yes, everything can be covered, but there can be a media which can cover it in a better way or might not cover it in a better way. So here, making children understand about the abstract concepts. See, for example, many things which we want to teach are real to us. We can see them and we can understand them, right? But there are certain concepts which are abstract to us, which we can't see actually. So those concepts can be made easily understandable by using video resources. Now, we have understood that video can be used for different, all kinds of content and for learning, but it can only be used in an effective way when a video is created considering all the pedagogical methods and techniques in mind. I hope this word is very, very clear to all of us because we are teachers here or teacher educators. So what I mean by pedagogical methods and techniques comes here as teaching methods and teaching techniques which we use in the classroom to deliver one certain topic. You will not use the same methodology of teaching for maybe a concept in social science or a concept in sciences. It will be different. It will be different. ओके सर, हिंदी में भी करते हैं. मैं बिल्कुल, मेरे माइंड से निकल गया था कि हिंदी पे ध्यान देना है.
तो मैं जो कह रही हूँ कि जो हमारे एजुकेशनल वीडियो हैं वो हर तरह की लर्निंग में इस्तेमाल हो सकते हैं। उसके अलावा जिन टॉपिक्स को हम रियल लाइफ में नहीं एडमिनिस्टर करते, नहीं देख सकते, उन एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स को भी हम वीडियो रिसोर्सेज के माध्यम से समझ सकते हैं। उसके अलावा जो वीडियो रिसोर्स है या वीडियो का माध्यम है वो तभी एक पावरफुल माध्यम की तरह हमारे सामने आएगा जब हम उसमें एज अ टीचर हमारी टीचिंग मेथोडोलॉजी और टीचिंग टेक्निक्स का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि जहां पे एक्सपेरिमेंट की जरूरत है वहां आप डिस्कशन से काम नहीं चलाएंगे, जहां पे आपको फील्ड ट्रिप की जरूरत है वहां आप क्लास के अंदर बैठ के उसके ऊपर व्याख्यान नहीं देंगे। तो इस तरीके से हमें अपना वीडियो कॉन्टेंट बनाते हुए पेडागॉजी को ध्यान में जरूर रखना है। अब वीडियो के अंदर हम बात करेंगे हमें कैसा वीडियो बनाना चाहिए, वो कैसा वीडियो बेहतर होगा, वो भी हम देखेंगे। और कुछ चीजें आप पिछले सेशन में सीख चुके हैं जो कि चाहे ऑडियो हो या वीडियो हो, एक रेपिटेटिव हमारे लिए रहता है कि टाइप्स या फॉर्मेट्स ऑफ जो प्रेजेंटेशन हैं वो लगभग सेम ही रहेंगे। उसके अलावा हमने बोला कि हमने वीडियो रिसोर्स बनाया, क्या होता है, क्यों यूज करें, कौन यूज कर सकता है। जब हम ये कहते हैं कि हम हर तरह की लर्निंग के लिए वीडियो का यूज कर सकते हैं, तो हम साथ ही ये भी कहीं ना कहीं कह रहे हैं कि वीडियो रिसोर्सेज का फायदा न केवल स्टूडेंट, जो फॉर्मली इस वक्त स्टूडेंट है वो उठाएगा, बल्कि कोई भी एज अ टीचर भी आप सीख सकते हैं वीडियो के माध्यम से, या एक इंस्टीट्यूट भी उससे वो कर सकता है। कि जैसे अब दीक्षा पोर्टल पे इतने वीडियो रिसोर्सेज हैं, सीआईटी को क्या फायदा है, कोई फायदा नहीं है पर्सनल लेवल पे या इंस्टीट्यूशनल पे, बट बिकॉज वी आर हियर सिटिंग एट नेशनल लेवल वर्किंग फॉर द ईच एंड एवरी चाइल्ड एज वेल एज द टीचर ऑफ आर कंट्री, सो आर एम इज टू गिव देम रिसोर्सेज इन देयर सब्जेक्ट्स, इन देयर लैंग्वेजेस। तो इसीलिए दीक्षा पोर्टल जो है हमारा काम करता है, उसके अंदर इतने तरह के रिसोर्सेज हैं, उसके अंदर स्टेट के टेनेंट्स हैं। आई होप सभी लोग इस चीज को जानते हैं। टेनेंट्स मतलब वहां पे स्टेट का अपना एक हिस्सा है जिसमें उस राज्य की किताबों पर बेस्ड रिसोर्सेज उपलब्ध है। उसमें राज्य की किताबें भी हैं, उससे मैप किए गए रिसोर्सेज भी हैं जो कि उस राज्य के बच्चे या उस भाषा के बच्चे उन संसाधनों के माध्यम से बेहतर तरीके से पढ़ सकते हैं। या आपने कॉन्सेप्ट ये सुना होगा कि वन टीचर स्कूल है हमारे देश में कहीं कहीं पे, कि पूरा स्कूल है और एक ही टीचर है, वो कैसे पढ़ाएगा। तो वहां पे इन संसाधनों की महत्वता बहुत बढ़ जाती है, बिकॉज वो इनके माध्यम से उन्हें गाइड भी कर सकता है और पढ़ा भी सकता है, और जहां डिफिकल्टी फेस करे यहां से मदद भी वो ले सकता है। तो इसीलिए हम वीडियो रिसोर्सेज को क्रिएट करने की बात करते हैं। नाउ फॉर्मेट्स पे जब हम आते हैं, आज आपने सुबह के सेशन में बहुत गौर पूर्वक सुना, बहुत इंजॉय भी किया कि क्या है फॉर्मेट्स ऑफ वीडियो प्रोडक्शन या ऑडियो प्रोडक्शन। वो लगभग सेम है, इम्प्लीमेंटेशन लेवल पे केवल उसमें वीडियो एड हो जाता है, ऑडियो में केवल हम आवाज के माध्यम से काम करते हैं। सो डॉक्यूमेंट्री जो पहला फॉर्मेट सर ने इंट्रोड्यूस किया, जिसके अंदर कोई कहानी, कोई किस्सा नहीं होता, कोई अंदाजा नहीं होगा, केवल क्या होगा, फैक्ट्स, रिसर्च बेस्ड तथ्य और कुछ नहीं, उन्हीं तथ्यों के आधार पर एक कार्यक्रम बनाया जाएगा। ऑडियो में वो कंप्लीटली ऑडियो बेस्ड होगा, जिसके अंदर म्यूजिक की मदद से हम देखेंगे, चीजों को समझेंगे, साउंड इफेक्ट्स की मदद से। यहाँ पे हमारे पास उसकी हमें वीडियो क्रिएट करनी होगी। अगर आपको याद हो, आपने फर्स्ट या सेकंड सेशन में मैम ने एक पहिया वाली शायद वीडियो दिखाई थी, या आग की खोज, अब आप देखेंगे उसके अंदर वो प्रागैतिहासिक काल के वीडियोज हैं, तो उसको हमने वहां पे रिक्रिएट किया है, पर वो डॉक्यूमेंट्री नहीं है, वहां फैक्ट कुछ भी नहीं है, वहां एक स्पेक्यूलेशन है कि आग की खोज कैसे हुई या पहिया कैसे बना, वो उसके आधार पर बना है। पर वही वाली चीज जो है यहाँ पे ड्रामा के मेथड से कही गई है, जो एक तरह का स्पेक्यूलेशन के माध्यम से हमने खोज तो हुई है पहिए की, आग की, और लगभग इसी मेथड में हुई है, तो हमने प्रेजेंट किया है हर चीज को ड्रामा के माध्यम से।
तो ये डिफरेंस है. अब आप लोग एज अ टीचर जब कंटेंट बनाएंगे तो आप डॉक्यूमेंट्री बना सकते हैं जो बिल्कुल तथ्यों पर आधारित हो, एक ड्रामा क्रिएट कर सकते हैं जिसके अंदर ड्रामा एक पार्ट है जो कि क्रिएटिव राइटिंग या थोड़ा सा फिक्शनल हो सकता है, पर उसके अंदर फैक्ट्स भी प्रेजेंट होते हैं बाय एंकर. देन वी हैव डॉक्यूड्रामा जहां पे फैक्ट्स के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होता, ओनली द प्रेजेंटेशन इज ड्रामा बेस्ड. सो इट इज डॉक्यूमेंटेड प्रेजेंटेड इन ड्रामा फॉर्मेट. देन वी हैव अ टॉक, हम सभी उससे बहुत अच्छे से परिचित है क्योंकि हम लेक्चर मेथड का व्याख्यान का बहुत इस्तेमाल करते हैं कक्षा में हम सभी लोग. इनफैक्ट अगर आप बात करें तो इस वक्त मैं भी केवल एक लेक्चर की तरह ही काम कर रही हूँ. सुबह का जो मेथड था वो लेक्चर नहीं था, हम उस तरह का मेथड भी एक वीडियो रिसोर्स बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं. इंटरव्यू, इंटरव्यू जैसे अगर आप बड़े बच्चों के लिए, मतलब जो हमारे सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए अगर आप रिसोर्स बना रहे हैं तो इंटरव्यू फॉर्मेट में बना सकते हैं. जैसे कि मान लीजिए कोई स्टूडेंट जो हमारे हैं इकोनॉमिक्स के या साइंस के, तो एक्सपर्ट के साथ जब इंटरव्यू होता है तो बहुत सारे क्वेश्चंस और बहुत सारी नई जानकारियां उनको मिलती हैं, वो बहुत कुछ सीखते हैं, जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनके उसकी क्लैरिटी उन एक्सपर्ट्स के द्वारा बहुत अच्छे से होती है. तो ये एक अच्छा माध्यम हो सकता है जिसके अंदर एक एक्सपर्ट है और एक इंटरव्यूअर है जो अपने कुछ सेट ऑफ सेमी स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू शेड्यूल के साथ बैठा है और बात कर रहा है और जानकारी लेने की कोशिश कर रहा है. देन वी हैव फीचर जिसके अंदर सर ने बड़े अच्छे अच्छे एग्जाम्पल दे के भी आपको समझाया कि फीचर होता है. जैसे अगर हम एक कार्यक्रम बनाएं कि मान लीजिए किसी पर्सनालिटी पे या किसी इंस्टीट्यूशन पे या आर्किटेक्चर पे कार्यक्रम बनाना है, तो हम एक राज्य के आर्किटेक्चर के अंदर बात कर रहे हैं किसी एक पर्टिकुलर टाइप के आर्किटेक्चर की, तो वो हमारा फीचर होगा. वहां पे जितनी बिल्डिंग्स हैं वो वाला आर्किटेक्चर कहाँ कहाँ इस्तेमाल हुआ है उसके ऊपर हम फोकस करते हुए पाए जाएंगे. तो एक कोई आइडेंटिफाइड फीचर के ऊपर बात की जाएगी, वो होता है फीचर. जैसे आप हैं इस वक्त, आप एक टीचर भी हैं, हो सकता है आप टीचर ट्रेनर भी हो सकता है आप ओवरऑल ट्रेनिंग्स में इन्वॉल्व हो सकता है आप रिसर्चेस में ज्यादा इन्वॉल्व हो. तो मैं अगर आपके ऊपर एक पर्सनैलिटी पे एक वीडियो बनाऊंगी तो मैं आपके कौन से एलिमेंट पे फोकस करूंगी, एक्स वाई जेड एज अ रिसर्चर. जैसे हमारे प्रधानमंत्री हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी जो थे, वो प्रधानमंत्री रहे, दोनों पार्टीज में लोकप्रिय भी रहे, ये उनकी पर्सनैलिटी का एक खास वो था. ऑन दी अदर हैंड वो एक कवि भी थे. तो मैं उनकी कौन सी पर्सनैलिटी के आस्पेक्ट के ऊपर अपना कार्यक्रम बनाऊंगी, ये मैं ये फीचर के अंतर्गत आएगा. देन उसके बाद आता है मैगजीन फॉर्मेट जिसके अंदर हम बात करते हैं वैरायटी ऑफ कंटेंट की. हम एक जैसा नहीं बना रहे कि लेक्चर बना दिया या डॉक्यूमेंट्री बना दिया ड्रामा बना दिया. इट इज लाइक एक्चुअल मैगजीन, बच्चों की चंपक आती है या अन्य कोई भी मैगजीन है जिसके अंदर वो शुरू होता है बच्चों की चिट्ठी पत्र से, फिर एक कोई स्टोरी होती है, फिर उसमें एक छोटी सी रेसिपी होती है जिसे आप नॉन फायर कुकिंग आजकल अच्छे अच्छे नाम हम बोलते हैं, उसके बाद उसमें कुछ चुटकुले होंगे, फिर एक रंग भरो प्रतियोगिता होगी, फिर उसके बाद उसमें कुछ फैक्ट्स होंगे और कुछ जीके के क्वेश्चंस होंगे जो कि रेलेवेंट न्यूज होगी उस वक्त की या उस हफ्ते की या उस महीने की. तो ये हो गया हमारा मैगजीन फॉर्मेट. इसको हम वीडियो में कैसे उतारेंगे कि आपने एंकर बेस्ड प्रोग्राम से शुरू किया, उसके अंदर आपने फिर एक इंटरव्यूअर को कॉल कर लिया, एक इंटरव्यू हो गया, उसके बाद आपने फील्ड का कुछ वीडियोस में एडिट कर दिया कि हम फील्ड में गए और हमने वो चीजें देखी कैसे होती हैं. फिर आप वापस आकर के हो सकता है एक्सपेरिमेंट करने लगे कि ये इस तरह से हम क्लासरूम सिचुएशन में कर सकते हैं. तो ये हमारा हो गया एक मैगजीन फॉर्मेट. देन है वॉक्स पॉपुलर. ये आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है क्योंकि आप देख रहे होंगे ग्रुप्स पे भी हम जैसे बहुत इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं. अभी NCF डेवलपमेंट का स्टेज चल रहा है, काफी टीचर्स या टीचर एजुकेटर्स उसमें इन्वॉल्व होंगे. नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई थी 2020 में, उसके अंदर कोशिश की गई थी हर तबके से कक्के इंसान से उसके अंदर उसका रिव्यू मांगा गया था कि क्या वो NEP में एक्सपेक्ट करते हैं, अपने कमेंट्स दें, अपने सुझाव दें. वही चीज अब NCF में भी हम लोग ग्राउंड लेवल पे जाके बिल्कुल
जमीन से जुड़े लोगों से मिलकर ये जानने की कोशिश करें कि वो एनसीएफ को कैसे देखते हैं, उनके क्या ओपिनियन है, उनके लिए पूरा एक क्वेश्चनेयर बनाया गया है, वो एडमिनिस्टर हो रहा है, हर स्टेट से डेटा आ रहा है। तो एक दुनिया पूरे मतलब हमारे देश के नागरिकों की भागीदारी उसमें हमें नजर आती है, वो है वॉक्स पॉपुली, मतलब वॉइस ऑफ द पीपल, वो क्या चाहते हैं इस पॉलिसी से। इसी तरह साइंस एंड टेक्नोलॉजी पॉलिसी के ऊपर पीछे काम चल रहा था, तो उसके अंदर क्या किया था उन लोगों ने, कम्युनिटी रेडियो को अप्रोच किया। आई थिंक आप काफी लोग कम्युनिटी रेडियो से परिचित होंगे। कम्युनिटी रेडियो के माध्यम से उन्होंने लोगों से ये जानने की कोशिश की, कुछ एक प्रश्न पत्र बनाया गया कि आप अगर एक किसान भी हैं तो क्या चाहते हैं, कैसी टेक्नोलॉजी पॉलिसी होनी चाहिए, आप एक गृहिणी हैं, आप क्या देखती हैं टेक्नोलॉजी पॉलिसी। भले ही हम यहाँ बैठ के उम्मीद करेंगे कि वो क्या ही इनपुट देंगे, हमसे ज्यादा थोड़ी जानेंगे टेक्नोलॉजी, पर वो हमें इनपुट नहीं दे रहे कि कैसे बनाना है, वो चाहेंगे कि हम ये काम ऐसे हो जाए। वो इनपुट उस अगर पॉलिसी का हिस्सा बनता है तो वहां आती है वॉइस ऑफ द पीपल। तो इनमें से आप कोई भी फॉर्मेट इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने वीडियो रिसोर्सेज को डेवलप कर सकते हैं। हम यहीं पे नहीं उसको रोकते हैं, अगर मान लीजिए कोई और मिक्स मेथड आपको दिखता है आप उसको भी यूज कर सकते हैं और अपना वीडियो रिसोर्स अपने टारगेट ऑडियंस के हिसाब से बना सकते हैं। अब ये टारगेट ऑडियंस कहाँ से आई, हम कनेक्ट करेंगे पहले दिन के आखिरी सेशन से, जहाँ के अंदर मैम जहाँ पे मैम ने हमें पूरा स्क्रिप्ट और स्टोरी बोर्डिंग सारा कंटेंट एनालिसिस, बच्चों को कौन हमारा टारगेट है जिसके लिए हम कार्यक्रम बना रहे हैं उसके ऊपर पूरी जानकारी दी थी। उसके बेस पे एक प्रोग्राम ब्रीफ बनाने के बाद हम अपनी स्क्रिप्ट लिखेंगे। स्क्रिप्ट लिखने के बाद जहां वीडियो रिकॉर्ड करने की गुंजाइश है वहां वीडियो रिकॉर्ड की जाएगी, जहां आपको लगता है कुछ इमेजेस ऐड करनी है वहां इमेज ऐड करेंगे, फिर उसके अंदर कुछ टेक्स्ट अगर ऐड करने की जरूरत है तो वो ऐड होगा। उसके बाद अगर आपको लगता है कोई म्यूजिक या स्पेसिफिक साउंड इफेक्ट्स की जरूरत है तो वो ऐड होगी। ये जो सारा काम है दिस इज कॉल्ड वीडियो क्रिएशन, वीडियो रिसोर्स क्रिएशन। तो सबसे पहले हमारा सवाल आता है कि हम वीडियो की रिकॉर्डिंग कैसे करें। हम सभी के पास मोबाइल है, आज हम सभी इसके ऊपर कैमरा के माध्यम से जुड़े हुए हैं, इसका मतलब कैमरा भी है उसमें जिसमें वीडियो रिकॉर्डिंग हो सकती है। तो आप अपने मोबाइल के हिसाब से भी अपना एक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, उसके अंदर आप पढ़ाते हुए हो सकते हैं, आप कोई अपने आस पास कोई मॉन्यूमेंट है वो देश के बच्चों को उसके बारे में बताना चाहते हैं, उसका कोई हिस्टोरिकल रेलिवेंस है उसके साथ आप उसको बताना चाहते हैं, या कोई फूल है जो फ्लोरा एंड फाउना हो सकता है हिमाचल प्रदेश में हो, वो राजस्थान में ना हो, जो राजस्थान में हो वो कश्मीर में ना हो, पर बच्चों के लिए सभी कुछ जानना जरूरी है। तो इस तरह से हम एक ऐसा रिसोर्स बना सकते हैं जो कि हमें लगेगा कि ये पौधा तो यहाँ पे हर जगह मिलता है इसको क्यों बनाए, पर वो पौधा हमारी अदर वेदर कंडीशंस में अवेलेबल नहीं है। तो बच्चों को सिखाने के लिए हम उस पौधे की पूरी जानकारी कि वो कैसे क्या कैसे यूज होता है, उसका क्यों किस वेदर कंडीशंस में उगता है, क्या उसका साइंटिफिक नेम है, इस तरह से हम एक पूरा वीडियो रिसोर्स डेवलप कर सकते हैं। वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए आप मोबाइल के अलावा वीडियो कैमरा यूज कर सकते हैं। उसके अलावा जैसे अभी मान लीजिए मैंने एक प्रेजेंटेशन चलाई और उसके साथ ही मैंने एक स्क्रीन कास्टिंग टूल, स्क्रीन कास्टिंग होती है स्क्रीन रिकॉर्डिंग टूल यूज किया और अपनी आवाज के साथ उस प्रेजेंटेशन की मदद से कोई टॉपिक पढ़ा दिया, वो भी एक वीडियो रिसोर्स है। अगर वो नहीं है, आपने पीपीटी बनाई हुई है, पावर पॉइंट पे भी आपको आजकल जो नया अपडेटेड वर्जन है उसके अंदर भी आप वीडियो एक्सपोर्ट कर सकते हो, वो भी आपका वीडियो रिसोर्स है। फर्दर एडिटिंग लाइक एडिंग म्यूजिक और ये सब चीजें आप बाद में उसमें कर सकते हो। तो अब हम ये मान के चल रहे हैं अभी के लिए कि हमारे पास कोई एक स्क्रिप्ट है, आपके पास एक व्यूई का मैप है, आपके पास एक इंफोग्राफिक रेडी है, एक आपने आज ऑडियो रिकॉर्ड कर लिया है। अब हम जो है एक वीडियो रिसोर्स को बनाने की प्रक्रिया को देखेंगे। जो टूल हम यूज करेंगे आज के सेशन में वो है ओपन शॉट वीडियो एडिटर। ये एक ओपन सोर्स टूल है। ओपन सोर्स का मतलब मैंने आपको पिछले सेशन में बताया था कि जो कि केवल फ्री नहीं है, फ्री और ओपन में फर्क है। फ्री होता है मुफ्त, केवल आपको पैसा नहीं देना है, ओपन होता है मुक्त,
अब मुफ्त और मुक्त में क्या अंतर है? मुफ्त तो हुआ सिंपली फाइनेंशियल रेपरकशन. जो मुक्त है वो ये है कि वो रिसोर्स पूरी तरह से, जैसे अगर ये सॉफ्टवेयर की मैं बात करूं तो ये सॉफ्टवेयर पूरी तरह से आजाद है इस वक्त कि आप इस सॉफ्टवेयर के बैकएंड में जाके इसका सोर्स कोड चेंज करके पूरे सॉफ्टवेयर को भी बदल सकते हैं. जैसे हमने OER के लाइसेंसेस देखे थे कि किसमें आप हमें हम चेंजेस कर सकते हैं, जिस रिसोर्स में जो लाइसेंस हमें ये अलाउ करता है कि हम उस रिसोर्स में चेंजेस कर सकते हैं, वो एक मुक्त रिसोर्स की तरह कंसिडर होता है क्योंकि हम उसमें अलाउ कर रहे हैं कि आप इसे एनहांस करिए. सिमिलरली फ्री एंड ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर का मतलब यही है कि जो फ्रीली अवेलेबल है, ओपन भी है और सॉफ्टवेयर की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं. तो अब आप लोग सभी चाहे तो पैरेलली या फिर थोड़ी देर में आप शुरू कर सकते हैं कि आप www.openshot.org पे जाएं, ये आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है, और वहां पे आप जाएंगे डाउनलोड बटन पे क्लिक करें एंड देन यू विल फाइंड आउट द डाउनलोड ऑप्शन फॉर योर कंप्यूटर. इट विल गिव यू विंडोज ऑप्शन, विंडोज 64-bit और विंडोज 32-bit. यू कैन सी हियर इन द डाउन बटन, हियर यू कैन सी दिस इज अ 64-bit इंस्टॉलर डाउनलोड. इफ यू वॉन्ट अ 32-bit small 32-bit is written here. You can click here and you can download it for 32-bit computers. If you have any other operating system, they have given the options for that also. Just scroll down and you can see options as per your need. So once you download, after that you have to run the exe file of the software and then you will be able to access that resource software from your computer. Now we will directly go to I'll just show you the interface of the tool and then we will go to the actual tool and we will learn while doing. So once you download and install that open source software, you will see something like this screen is appearing. No, ये mobile के लिए नहीं है. Good, जिसने download कर लिया है, जो नहीं है वो साथ साथ download कर ले. This is not a mobile app. This is just for the desktop version. अब हम यहाँ पे देखते हैं, ये हमारा एक इंटरफेस है जब हम OpenShot Video Editor को डाउनलोड करने के बाद ओपन करेंगे. यहाँ पे आप देखेंगे कुछ एक बटन है, ये प्लस बटन है. कोई भी सॉफ्टवेयर जिसके अंदर आप एडिट करते हैं, चाहे वो Audacity था चाहे ये सॉफ्टवेयर है, जब हम एडिट करते हैं हमें अपनी एडिटेबल फाइल्स जो हमें एडिट करनी है, मान लीजिए वीडियो, उसमें कोई इमेज डालनी है या उसमें कोई म्यूजिक डालना है, उनको सबको हमें इस सॉफ्टवेयर में ऐड करना पड़ता है. उसके लिए हम यहाँ से ये ऐड फाइल्स करके एक हमारा इंपोर्ट बटन होता है, इसको क्लिक करेंगे, वी विल गो टू आवर कंप्यूटर, एक्सेस द फाइल्स एंड इम्पोर्ट इट हियर. जो भी फाइल्स आप इम्पोर्ट करेंगे वो यहाँ प्रोजेक्ट फाइल्स के अंडर में विजिबल होंगी. यहाँ पे ये जो है ये हमारे एडिटिंग टूल्स हैं, ये हमारी प्रीव्यू स्क्रीन है. जो भी वीडियो हमने यहाँ मंगाई उसको हम ड्रैग करके ट्रैक पे लाएंगे, प्ले करेंगे, तो यहाँ हम उसका प्रीव्यू देख पाएंगे कि हम क्या काम कर रहे हैं, कहाँ हमें एडिट करना है, कहाँ से हमें कोई चीज को रिमूव करना है, कहाँ पे इमेज एग्जैक्टली जोड़नी है, वो सारा प्रीव्यू हमारा इस पेन में होगा. इन ट्रैक्स के ऊपर हम अपनी वीडियो और ऑडियो फाइल्स को एक्चुअली प्लेस करेंगे और यहाँ पे एडिट हम करेंगे इन टूल्स की मदद से. तो अब हम आगे बढ़ते हैं सॉफ्टवेयर की तरफ. आप मेरे डेस्कटॉप पे ये देख पा रहे होंगे ओपन शॉट वीडियो एडिटर का एक आइकन है, ग्लोब के ऊपर वीडियो फिल्म टाइप का एक कुछ वो बना हुआ है. दिस इज द ओपन शॉट वीडियो एडिटर आइकन. डबल क्लिक ऑन इट एंड वेट फॉर सम टाइम. डिपेंडिंग ऑन द स्पीड ऑफ योर कंप्यूटर इट विल ओपन विद इन मिनट.
सर आप अपने कंप्यूटर के हिसाब से डाउनलोड करिए 32 बिट या फिर 64 बिट, वो मैं यहाँ से नहीं बता सकती। आपके कंप्यूटर की जो भी सेटिंग है उसके हिसाब से आप यूज करिए। टाइम लग रहा है डाउनलोड में क्योंकि आपकी नेटवर्क कनेक्टिविटी हो सकता है थोड़ी सी स्लो होगी, तो आप केयरफुली सुन लीजिएगा अभी और बाद में जरूर इस टूल को एक्सप्लोर करना। और वीडियो भी आपको ये मिल जाएगा जिससे कि आप जब एक्सप्लोर करोगे तो स्टेप वाइज आपको सब कुछ देखने को मिलेगा। अब जैसा कि आप देख सकते हो मेरी स्क्रीन पे मेरा ओपन शॉट वीडियो एडिटर खुल गया है। यहाँ पे प्रोजेक्ट फाइल पे मैं अगर क्लिक कर दूंगी तो ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा मैंने आपको प्रीव्यू विंडो में अभी प्रेजेंटेशन में दिखाया था। अब आप देख रहे हैं कि ये हमारा प्रोजेक्ट फाइल का बॉक्स है, ये प्रीव्यू विंडो है और ये ट्रैक है। मैं चाहती हूँ कि प्रीव्यू विंडो थोड़ी सी बड़ी दिखे, तो मैं यहाँ से सिंपली अपने उसको ड्रैग करके अपने हिसाब से थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकती हूँ उसका लुक। ये ट्रैक में ऊपर ज्यादा दिखाना चाहती हूँ तो मैं थोड़ा सा इस तरह से ऊपर ले आऊंगी। Now I can see everything here easily. तो अब हम एडिटिंग शुरू करेंगे। सबसे पहले मैंने आपको बताया प्लस बटन से हम जो उस वीडियो को एडिट करना चाहते हैं, जो इमेज उसमें ऐड करना चाहते हैं, जो म्यूजिक उसमें डालना चाहते हैं, उन सभी फाइल्स को हम इम्पोर्ट करेंगे। यहाँ पे है ये इम्पोर्ट फाइल का बटन, ये मैंने क्लिक किया। जैसे ही मैं क्लिक करती हूँ अपने कंप्यूटर पे आ जाती हूँ, अपने डिफरेंट फोल्डर्स में आई कैन गो एंड एक्सेस देम। यहाँ पे आने के बाद ये मैंने एक फोल्डर क्रिएट किया हुआ है अपने लिए, जहां भी आपने अपना डेटा रखा है डाउनलोड में डेस्कटॉप पे, वहां जाकर के वो डेटा आप यूज कर सकते हैं। सो, ये एक वीडियो है, एक टीचर ने ही बनाया था ड्यूरिंग द प्रोग्राम ओनली, तो मैंने उसी वीडियो को यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ। अभी एक बारी में एक ही वीडियो मैंने कॉल किया है। अब मैंने इस वीडियो में डालने के लिए कुछ इमेजेस भी डाउनलोड की हुई हैं, वो मैं निकाल लेती हूँ। अब हो सकता है कि हम कुछ म्यूजिक डालना चाहें इसके अंदर, तो म्यूजिक फाइल भी हम इसमें ऐड कर सकते हैं, वो मेरे डाउनलोड्स में होंगी। अगेन मैंने ओपन सोर्स या फिर पब्लिक डोमेन, जो मैंने बताया था कुछ समय के बाद कॉपीराइट एक्सपायर हो जाता है, उस तरह का म्यूजिक बेन साउंड पे अवेलेबल है। एक दो और टूल्स, एक दो और लोकेशन बताई थी, वहां से जोमेंडो से आप ले सकते हैं, तो ऐसे ही मैंने भी वहां से लिया है और मैं उसको आई एम सर्चिंग इट एंड देन आई विल, मैंने ये तीन फाइल्स हैं, तीनों को ओपन कर लिया। हम देख लेंगे हमें कौन सा म्यूजिक फाइल चाहिए। नाउ वी आर रेडी फॉर एडिटिंग। ये हमारा पहली चीज है कि आपको जैसे ही आप एडिट करने लगेंगे आपको अपना वीडियो ऑडियो इमेजेस जो जो डेटा आपको चाहिए वो सारा आपको एक साथ रखना पड़ेगा। सो दैट व्हेन यू स्टार्ट एडिटिंग, अब मैं एडिट करने बैठ गई, सॉफ्टवेयर खोला, पता नहीं मेरे पास इमेज ही नहीं है, कोई वीडियो ही नहीं है, तो एडिट क्या होगा। सो इसीलिए हम पहले से ही अपनी पूरी तैयारी करेंगे। अब आप सिंपली अपने वीडियो को सबसे पहले ड्रैग करेंगे नीचे ट्रैक 4 पे या ट्रैक 3 पे। ट्रैक 5 को एम्प्टी रखना है, बिल्कुल खाली रखना है, उसमें हम अभी कुछ नहीं डालेंगे, बाद में डालेंगे। अब आप देखिए इस वीडियो में है क्या, हो सकता है उनके कुछ कुलीग्स हो यहाँ पे जो इस वीडियो को देख के याद कर पाए कि उन्होंने बनाया है। आपको इस वीडियो की आवाज सुनाई दे रही है? नो, ठीक है, तो मैं एक सेकंड में रीशेयर करती हूँ फिर। अब आपको सुनाई देगी। अब आप देखिए ये क्या है ये वीडियो। तितली रानी इतने सुंदर पंख कहाँ से लाई हो, क्या तुम कोई शहजादी हो, परी लोक से आई हो, फूल तुम्हें भी अच्छे लगते, फूल हमें भी भाते हैं, वो तुमको कैसे लगते हैं, फूल तोड़ जो ले जाते हैं। तितली रानी इतने सुंदर पंख कहाँ से लाई। So, अब आपने ये सुना कि एक पोएम टीचर ने बोली है, उस पोएम के लिए उन्होंने एक वीडियो बनाई है,
जिस वीडियो के अंदर आप देखेंगे कि एक बच्ची है जो तितली के पीछे दौड़ रही है। अगर आपने नोटिस किया हो, इस वीडियो में बहुत सारी एक्टिविटीज हो रही हैं जो आप कल करने वाले हैं। ये वाली चीज, ये देखिए, तितली तितली मूव रानी कर रही इतने है, सुंदर चिड़िया मूव पंख कर रही है, कहाँ से लड़की मूव कर रही लाई है और हो, सन मूव कर क्या रहे हैं। तुम कोई शहजादी ये हो, चार चीजें बड़े इसमें लोक मूव कर रही से हैं लगातार। आई हो, हाउ इट इज फूल मूविंग, ये तो एक तुम्हें सिंपल भी ड्राइंग है। तो अच्छे लगते, बेसिकली ये फूल कटआउट है हमें भी और इनको पाते स्टॉप हैं, मोशन एनिमेशन वो जो आप कल तुमको सीखेंगे उसकी कैसे मदद से लगते रिकॉर्ड हैं। किया गया है। ठीक है, तो अब हमने ये रिकॉर्ड तो कर लिया, पर अब हम इसमें कोई टाइटल देना चाहते हैं या इसके अंदर तितली के बारे में कोई और चीज बताना चाहते हैं तो वो हम ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको एक अपनी रिसोर्स को एक टाइटल देंगे, उसकी एक टाइटल स्लाइड बनाएंगे। उसके लिए यहाँ पे आप ऊपर देखेंगे फाइल मेन्यू के पास ही है टाइटल मेन्यू, उसमें आप जाइए और क्लिक कीजिए टाइटल के ऊपर। अब जब आपने टाइटल पे क्लिक किया, आपके पास ये सारे टेम्पलेट्स खुल गए। आप इसमें से जो भी टेम्पलेट यूज करना चाहें वो यूज करके अपने रिसोर्स का टाइटल बना सकते हैं। अगर आपको ये टेम्पलेट इनफ ना लगे तो आप सिंपली अपने गूगल स्लाइड्स पे एक स्लाइड बना करके, टाइटल स्लाइड या कैनवा पे एक टाइटल स्लाइड इंटरेस्टिंग सी बना करके एज एन इमेज फाइल उसको आप एक्सपोर्ट करके यहाँ पे ला सकते हैं। सो ये सारी हमारे पास ऑप्शंस हैं। इसीलिए मैंने कहा आपने इन्फोग्राफिक किया है उसका भी यूज है, तो वहां जाएं अपने टाइटल स्लाइड बनाएं, या मान लीजिए आप पार्ट्स ऑफ फ्लावर बता रहे हैं तो आप वहां कैनवा में बनाएं या गूगल स्लाइड में बनाएं, एंड देन यू इम्पोर्ट इट एज एन इमेज हियर, या फिर आप उसे एज अ वीडियो रिकॉर्ड करें जिसमें आप पार्ट्स को पूरा दिखाएं। ये एज अ टीचर आपकी कॉल होगी कि किस मेथड को आप यूज कर रहे हैं, कौन से लेवल के बच्चे हैं उनके लिए। सो मैं अभी एक ये वाला ऑप्शन लेती हूँ, मैंने ये बार टू ऑप्शन लिया है, अभी यहाँ पे आ गया है इसका। अब सिंस आई नो कि एक कविता है बटरफ्लाई के ऊपर, सबटाइटल आप डालेंगे फिर उसमें। अगर आप सबटाइटल डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं डालना चाहते हैं तो आप आपकी कंप्लीटली विश है कि आप उसको कैसे यूज करना चाह रहे हैं। तो मैं यहाँ पे सबटाइटल में डालती हूँ। अ पोम फॉर क्लास टू, मान लीजिए मैं ये एक रेफरेंस लिखना चाह रही हूँ। अब आप ये देख रहे हैं मेरा बैकग्राउंड भी ब्लू है, टाइटल भी ब्लू है, तो मैं इसका थोड़ा सा कलर चेंज कर दूं, तो आई कैन चेंज द बैकग्राउंड कलर ऑल्सो और आई कैन चेंज द फॉन्ट कलर ऑल्सो। सो इट इज योर दिस थिंग कि फॉन्ट आपको चेंज करना है, फॉन्ट के साइज को चेंज करना है, टेक्स्ट कलर को चेंज करना है, वो आप अपनी नीड के हिसाब से कर सकते हैं। सो अभी मैंने ये चेंज किया और ये देखिए आपके सामने पिंक में ये अपियर हो रहा है। अब मैं कहती हूँ सेव, सो एज सून एज आई सेव्ड इट इज अपियरिंग हियर एज अ फाइल, इमेज फाइल टू मी। नाउ आई कैन सिंपली ड्रैग, नाउ यू कैन सी हियर दैट माई टाइटल स्लाइड इज बिगर देन द स्पेस विच इज प्रोवाइडेड हियर, राइट? सो इफ आई सिंपली ट्राई टू पुश इट हियर आई कैन डू दैट। कैन यू सी द डिफरेंस, समथिंग हैज हैपेंड। The thing which has happened is a transition has been applied from my slide to a video. When I shift from my slide to a video, it will not be a jerk, rather it will be a smooth transition to move. ये आपने अपने presentations में देखी होगी। अब हम देखते हैं कैसा लग रहा है। ये हमने एक टेक्स्ट स्लाइड बनाई थी, अब आप देखिए ये है, तितली एक बहुत रानी अच्छा सा फेड इन होके फेड आउट हो गया और हम अपनी वीडियो पे आ गए। मान लीजिए ये ना हो, अगर मैं इसको कर दूं यहां से हटा के, ये मैंने इसको यहां पे नहीं लगाया, अब आप देखिए क्या होता है, क्या डिफरेंस आता है। तने देखिए यहाँ पे इस तितली तरह से अपियर हो रानी रहा है। इतने सो ये अब आपके सुंदर ऊपर है कि आप किस पंख तरह का, से उसको अपियर करवाना चाहते। अब मैंने इसको वापस से उसे ट्रांजिशन मोड में डाल दिया है,
और ये ट्रांजिशन के साथ मेरा टाइटल वीडियो के अंदर फिक्स हो गया है। अब मैं चाहती हूँ कि मैं ये वीडियो में कुछ एक कमी है जो कि मुझे यहाँ पे एक निशा मेहरा लिखा हुआ दिख रहा है। सो रादर देन निशा मेहरा रिटन हियर आई वॉन्ट टू राइट निशा मेहरा ऑन माई लास्ट स्लाइड विद अ कॉपीराइट। हमने क्रिएटिव कॉमन सीखा है तो मैं एक और स्लाइड बनाती हूँ जिसके अंदर मैं निशा मेहरा लिखूंगी। ये देखिए यहाँ पे इन्होंने बड़ी अच्छी क्रिएटिव कॉमन्स की स्लाइड दी है, आप इसको भी यूज कर सकते हैं या फिर आप अपनी अगेन बना के भी ला सकते हैं। ये मैं कुछ टेक्स्ट जो मुझे नहीं चाहिए वो मैं हटा दूंगी। यहाँ पे इन्होंने सॉन्ग टाइटल बोला है तो वहां पे मैं अपने रिसोर्स का टाइटल जो मैंने अभी बटरफ्लाई डाला वो डाल देती हूँ। ऑथर नेम में मैं करती हूँ निशा मेहरा अवेलेबल अंडर अ क्रिएटिव कॉमन्स लाइसेंस। आप ऐसे रखना चाहते हैं या एग्जैक्ट लाइसेंस रखना चाहते हैं, आपने सारे लाइसेंस सीखे थे वो भी आप रख सकते हैं। सो मैंने इसको रख दिया सीसी बाय एनसी एनडी। मैंने सारा सबसे मोस्ट रिस्ट्रिक्टेड लाइसेंस इस पे लगाया और इसको कर दिया सेव। अब मैं इसको यहाँ पे कॉल कर लूंगी और यहाँ पे अटैच कर देती हूँ। अब आप डिफरेंस देखिएगा एंड में कैसा है। अब आप ये देखिए ये हमने एक स्लाइड बनाई थी जिसमें उनका नाम आ गया, जिसमें अवेलेबल अंडर कौन सा लाइसेंस है वो भी आ गया। सो नाउ आई डोंट नीड निशा मेहरा इन माई वीडियो। सी आई डोंट वॉन्ट दैट उनका नाम इस तरह से विजिबल हो। सो वॉट आई कैन डू इज आई विल प्लेस माई कर्सर हियर इन द बिगिनिंग ऑफ माई वीडियो एंड नाउ यू प्लीज लुक केयरफुली ऑन द स्क्रीन वॉट आई एम गोइंग टू टेल। अब ये नाम है, आप इसको हटाना चाहते हैं तो क्या करेंगे, आपको इसके जूम इन करना पड़ेगा। जैसे ही जूम इन करेंगे तो नाम गायब हो जाएगा, विजिबिलिटी गायब हो जाएगा, फाइल में भले ही रहेगा, आप रीडू भी अंडू भी कर सकते हैं। सो अब जूम इन कैसे करना है, ये जो आपको एरोज यहां पे दिख रहे हैं, ये आपको चारों कोनों में जो एरोज दिख रहे हैं इनको यूज करेंगे। मैं सिंपली इसको ड्रैग करूंगी बाहर की तरफ, बहुत नहीं कर रही हूं नहीं तो बहुत स्ट्रेच हो जाएगा। अब आप देखिए कि आपको हार्डली हल्का सा टेक्स्ट दिख रहा है, अदरवाइज उनका नाम वहां से हट गया है। सो दिस वे यू कैन स्लाइटली जूम इन, ज्यादा जूम इन कभी मत करिए क्योंकि उससे पिक्सेलेट हो जाती है इमेज, वो अच्छी नहीं लगेगी अगर आप हाई क्वालिटी में या बड़े सिस्टम पे देखेंगे। पर यहाँ क्योंकि हम सिर्फ अभी प्रीव्यू विंडो में एक छोटा सा एग्जांपल देख रहे हैं तो हम उसको इस तरह से देख सकते हैं। अब आप देखिए हमको नाम नहीं नजर आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप थोड़ा बहुत जो इमेज है या वीडियो है उसको उसके साइज को चेंज यहाँ से डायरेक्टली कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है कि ये वीडियो है, मैं इसको बीच में काटना चाहती हूँ। मान लीजिए ये तितली की बात हो रही है तो मैं थोड़ा सा तितली की डिटेल्ड इमेज दिखाना चाहती हूँ, तितली के हर पार्ट को नेम करना चाहती हूँ। इसको अगर मान लीजिए साइंस में भी कहीं हम एंटर करवा दें इस रिसोर्स को, तो यहाँ पे थोड़ा सा और आगे लेके जाती हूँ मैं। आई हो इतने सुंदर पंख कहाँ से लाई हो, तो ये पंख की बात हो रही है। मैं यहाँ से एक इमेज ड्रैग करूंगी और यहाँ पे रख दूंगी, पर इसका भी एक साइड इफेक्ट अभी आप देखेंगे कि क्या तुम कोई मेरी इमेज ऊपर दिख रही है, नीचे हमारी ये वाली इमेज दिख रही है। सो दैट मींस मुझे वीडियो का ये पार्ट इधर कट के रिमूव करना पड़ेगा या फिर उसको यहां से थोड़ा आगे ड्रैग करना पड़ेगा। सो नाउ आई नीड टू कट माई वीडियो। टू कट माई वीडियो ऑलवेज कीप इन माइंड दिस इज सिंगल फाइल एंड यू कैन लिसन टू द ऑडियो ऑल्सो। तो उसकी सबसे पहले आप उसको ऑडियो से वीडियो को सेपरेट करिए। वो कैसे करना है, आप वीडियो क्लिप पे हैं उस पर राइट क्लिक करिए और सेपरेट ऑडियो बटन को सिंगल क्लिप के साथ ओपन कर दीजिए। एंड नाउ यू कैन सी अ न्यू फाइल हैज इमर्ज्ड ऑन ट्रैक 3 व्हिच इज ओनली द ऑडियो फाइल। से फॉर एग्जांपल इफ आई मूव इट हियर
Now you won't listen to any audio. ठीक है, तो अब हमारी वीडियो अलग हो चुकी है, ऑडियो अलग हो चुकी है. तो अब हम अपनी वीडियो को अगर कट करके एक नई इमेज लगा देते हैं उसकी जगह, तो दैट विल वर्क फाइन. सो फॉर कटिंग अ वीडियो, हियर यू कैन सी वेयर आई टोल्ड यू द एडिटिंग टूल्स आर अवेलेबल. हियर यू कैन सी अ सीजर विच इज कॉल्ड अ रेजर टूल. दिस इज द सीजर. You can see my cursor on the screen and I click on the scissor. Nothing much will happen. Only when I come to the track, you can see it has changed into a knife, into a razor. I can take this razor wherever I want to mark a cut. This will mark a cut on my video. So whenever you are even pressing it for the single time, be careful, don't press it twice, thrice, because it will keep marking the cuts on the video. So I'm clicking here and now I can see my video is in two parts. I want to mark another cut. So before marking the cut, I have to move the playhead button and now I can mark the cut. Right? Now, once I have marked, don't do anything, just go back and unselect the razor tool. Now I have unselected, you can see this is not selected. Now I'll come with an arrow here, select the portion which is in the middle, which I want to remove, and I will, after selecting, I will simply press delete button on my computer. This is gone. Now I will drag this image here. And we will see what is the change that has happened after this editing. तितली रानी इतने सुंदर पंख कहाँ से लाई हो क्या तुम. अब आपने देखा वीडियो से हम इमेज पे आए और एक झटका लगा. तो अगर आप चाहते हो वो जर्क आपको ना लगे, आप यहीं पे प्रोजेक्ट फाइल के साथ में एक बटन है ट्रांजिशन, उसको क्लिक करिए. कोई भी एक ट्रांजिशन आप चूज कर सकते हैं जो आपको लगे कि आपके लिए ठीक है, उसे आप चूज करें. ब्रिंग इट हियर, कीप इट हियर. अब ये पूरे उस पे तो नहीं जाएगी इमेज पे, तो थोड़ा सा उसको आप ड्रैग करके छोटा कर दीजिए. अब देखते हैं तुम यहां से लाई हो क्या. See, अब हमने स्लोली चेंज किया तो हमें वीडियो टू इमेज का जर्क नहीं लगेगा. और इसके अंदर हम देख पा रहे हैं कि पार्ट्स ऑफ द बटरफ्लाइज आर बीइंग टोल्ड. तो इस तरह से आप एक बेसिक छोटी सी एडिटिंग, आप कोई कटिंग करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं. अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं. अब आप देख रहे होंगे कि आवाज बहुत अटक अटक के आ रही है, तो उसका मतलब है कि हमने इस फाइल को अभी सेव नहीं किया है. तो जितना भी काम हो जाए आप शुरू में ही उसको स्टार्ट कर दें सेव करना, क्योंकि अगर ये सडनली कई बार सॉफ्टवेयर बंद हो जाते हैं तो आपकी फाइल अनसेव्ड रह के गायब नहीं होगी, इट विल रिमेन विद यू. तो उसके लिए आप सिंपली यहाँ पे सेव प्रोजेक्ट भी कर सकते हैं, या फिर फाइल मेन्यू में जाके सेव प्रोजेक्ट की ऑप्शन है, कोई भी इनमें से आप क्लिक कर सकते हैं. अब जब मैं यहाँ पहुंच गई तो आपको कहाँ सेव करना है, यू कैन डिसाइड दैट. I will keep it in my folder only so that we can locate it. Video resources. जो भी title आप अपने project को देना चाहते हैं वो हम यहाँ पे देंगे. So I am giving it a trial video. And you can see here the file type is .osp. This is not an MP4. ये कहीं भी और प्ले नहीं होगी, ये वही प्ले होगी जहां इसका सॉफ्टवेयर है. और ये तभी प्ले होगी जिसके इसके दो तीन पार्ट्स होते हैं वो साथ होंगे तब. सो बी वेरी केयरफुल, यू आर जस्ट सेविंग द प्रोजेक्ट, यू आर नॉट एक्सपोर्टिंग एनी वीडियो आउट ऑफ इट राइट नाउ. सो आई एम सेविंग इट हियर एंड नाउ वी कैन सी दिस, इट विल बी स्मूथ. तितली रानी इतने अब ये बिल्कुल स्मूथ हो गई. थोड़ा सा आगे चलते हैं.
कोई जो ले आते हैं, तितली रानी इतने सुंदर पंख कहाँ से ला। ये आपका हमारा यहाँ पे वीडियो एंड हो गया। अब बिल्कुल सही हमारा ऑडियो वीडियो चल रहा है। अब आपने देखा इसमें ऑडियो भी है, इसमें वीडियो भी है, हमने एक इमेज भी ऐड कर दी। अब आप इसमें म्यूजिक ऐड करना चाहते हो, तो मैं वापस अपने प्रोजेक्ट फाइल पे जाऊंगी, अपना म्यूजिक सिलेक्ट करूंगी जो भी मैं चाह रही हूँ इसके अंदर अप्लाई करना, एंड ऑन द लोअर ट्रैक सेकेंड या फर्स्ट या जो भी ट्रैक लोअर है उस पर मैं उसको प्लेस कर दूंगी। Once I place, I'm just saving it for the थोड़ा सा play better होगा। अब हम देखते हैं कैसा लगेगा। यहाँ ये ऑडियो बिल्कुल ठीक लग रहा है, ऊंचा नहीं लग रहा है, पर अभी हम आगे देखेंगे कि हमें ऑडियो का लेवल चेंज करने की जरूरत है क्या। अब हमारे जो स्पीकर है उनकी लैंग्वेज, उनकी आवाज बहुत धीमी है, तो हमें अपने ऑडियो को म्यूजिक को धीमा करना पड़ेगा और उनकी आवाज को हमें बढ़ाना होगा। तो उसके लिए हमें क्या करना है कि हम इसको यहां पे एक कट लगाएंगे ऑडियो पे सबसे पहले, जहां तक हमें ऊंचा चाहिए हमने ऊंचा रखा। अब हम इस बाकी के ऑडियो को सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे उसके ऊपर, वॉल्यूम पे जाएंगे, यहां देखिए स्टार्ट ऑफ द क्लिप में चेंज करना है, एंड ऑफ द क्लिप में या एंटायर में, तो मैं एंटायर क्लिप में इसको 20% कर देती हूँ। लेट्स सी अब कैसी आवाज हमें आती है। आप नोटिस करिएगा मैं पैरेलली सेव कर रही हूँ सो दैट प्लेबैक अच्छा हो, नहीं तो प्लेबैक थोड़ा अटक अटक के कभी कभी होता है। अब आपने देखा हमारा म्यूजिक कम है, इसको भी हम थोड़ा सा और अच्छे से भी प्लान कर सकते हैं कि हम वहां वाला भी थोड़ा थोड़ा धीमे धीमे कम होते हुए दिखाएं पिछला। तो उसके लिए हम फर्स्ट क्लिप पे क्लिक करेंगे, वॉल्यूम पे जाएंगे, एंड ऑफ द क्लिप पे कर देंगे हम 20%। तो अब वहां पे भी वो शुरू से थोड़ा सा बढ़ा होगा, फिर धीरे धीरे कम होगा, तो हमें जर्क नहीं लगेगा। अब देखिए हमें कोई झटका नहीं लगा म्यूजिक का भी। तो इस तरह से आप म्यूजिक को भी एडिट कर सकते हैं। अब हम यहाँ आएंगे फर्दर, जहां पे पोएम खत्म हो जाती है। तो यहाँ जहां उनकी पोएम खत्म हो गई, हम वहां पे उसको वापस से बढ़ा भी सकते हैं। तो उसके लिए मैं क्या करूंगी, अगेन या तो मैं कट मार्क कर दूं, नहीं तो दूसरी ऑप्शन ये भी है कि मैं पहले तो इस ऑडियो को ही छोटा कर दूं जहां तक मेरा टाइटल स्लाइड है। सिंपली ड्रैग करके भी आप एक ऑडियो या वीडियो को थोड़ी कम देर के लिए अपीयर करा सकते हैं, और इमेज को भी। सो व्हाट आई विल डू इज आई विल सिंपली क्लिक हियर, राइट क्लिक एंड वॉल्यूम, End of the clip should be 100%. ठीक है, अब हम देखते हैं कि क्या डिफरेंस आया इसमें। ये धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो गया और एंड आते आते ये फुल वॉल्यूम पे अपना बजने लगेगा। तो हम एक कट भी मार्क कर सकते हैं जिससे कि वो बेटर साउंड हम प्ले कर सकते। सो दिस वे यू कैन क्रिएट योर स्मॉल वीडियो। हमने ट्रांजिशंस एक देखे, आप सारे अप्लाई करके देख सकते हैं कि कौन सा आपके लिए सूटेबल है। उसके बाद कुछ इफेक्ट्स भी हैं, इफेक्ट का क्या काम है वो भी हम अभी देखते हैं। मान लीजिए एक वीडियो है जो हमारा स्टार्टिंग पार्ट है वीडियो का, एक बार फिर से मैं प्ले करती हूँ। ये आपको वीडियो का ये स्टार्टिंग स्क्रीन दिख रहा है। अब मैं इसके ऊपर एक इफेक्ट लगाती हूँ ब्लर। अब आप देखिए वीडियो कैसा दिख रहा है। द वीडियो इज विजिबल एज क्वाइट ब्लर्ड वीडियो। तो इस तरह से आप इफेक्ट्स भी लगा सकते हैं अपने वीडियो पे। इसमें और भी बहुत सारे इफेक्ट्स हैं, वो भी आप ट्राई कर सकते हो। वो लगाने के बाद आप फर्दर भी प्रॉपर्टीज में जा सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे एक वीडियो पे क्लिक करती हूँ,
राइट क्लिक करती हूँ, फेड इन फेड आउट है, एनिमेट है, रोटेट है, कोई इमेज आपकी मान लीजिए अपसाइड डाउन है, रोटेट करनी है वो कर सकते हो, लेआउट चेंज करना है वो आप ट्राई कर सकते हो, टाइम को कुछ रीसेट करना है वो भी कर सकते हो, वॉल्यूम हमने देख लिया, ट्रांसफॉर्म की ऑप्शंस को आप खुद एक्सप्लोर एक बार करें। फर्दर यहाँ नेक्स्ट है प्रॉपर्टीज, तो प्रॉपर्टीज में जब जाएंगे तो ये पूरी विंडो खुल जाती है जिसमें फर्दर टेक्निकल एस्पेक्ट्स हैं जिनको आप यूज कर सकते हो और वीडियो को एडिट कर सकते हो। सो अभी के लिए मैं यहीं पे स्टॉप करती हूँ और पहले हम यहाँ तक के क्वेश्चंस लेते हैं और उससे पहले मैं इसको एक्सपोर्ट पे लगाती हूँ। मैंने आपको बताया था इस वीडियो को जब हम सेव करते हैं तो ये सिर्फ एक प्रोजेक्ट फाइल की तरह सेव होती है। हमें कैसे चाहिए, हमें चाहिए MP4, क्योंकि आप बोलेंगे हमें तो इसे व्हाट्सएप पे शेयर करना है, तो उसके लिए हम एक MP4 की तरह इसको एक्सपोर्ट करेंगे। उसके लिए आप फाइल पे जाएं, एक्सपोर्ट प्रोजेक्ट नाम का एक बटन है बिल्कुल नीचे जाके, उसको क्लिक करेंगे, एक्सपोर्ट वीडियो पे क्लिक करेंगे और ये आपके सामने एक विंडो खुली है जिसमें जैसे हमने अपने प्रोजेक्ट को नाम दिया था ट्रायल वीडियो, तो वही नाम इसने ले लिया है। हमने अपना प्रोजेक्ट सेव किया था वीडियो रिसोर्सेज वाले फोल्डर में, वो भी इसने खुद से ले लिया है। अब ये पूछ रहा है कैसे सेव करनी है, तो आप थोड़ा सा एक्सप्लोर भी कर सकते हो कैसे, नहीं तो सिंपली आप एक्सपोर्ट वीडियो भी कर सकते हो। ऑल फॉर्मेट्स की ऑप्शन अभी डिफॉल्ट सेटिंग है कि आप हर तरह से चले, अदरवाइज DVD डिवाइस वेब या ब्लूरे डिस्क आती थी उसके हिसाब से आपको जो सेटिंग करनी है वो कर लें यहाँ पे। फिर यहाँ पे MP4 है, यहीं पे आपको AVI वेव फॉर्मेट जो बहुत सारे हैं वो आप यूज कर सकते हैं, नहीं तो आप MP4 का ये फॉर्मेट ट्राई करें, और भी फॉर्मेट है उन सबको एक एक बार ट्राई करके देखें कि क्या डिफरेंस हमारे को मिलेगा। ये देखिए बहुत सारे WebM करके ये सारे फॉर्मेट्स आप ट्राई कर सकते हैं। फर्दर ये वीडियो प्रोफाइल्स हैं, आप इफ यू वांट टू ट्राई यू कैन, बट ये जो इसकी PAL सेटिंग है, जो इंडिया में ये सिस्टम काम करता है वो PAL है, जो बाहर काम करता है वो एक NTSC है, उससे ज्यादा बहुत टेक्निकली मैं उसको नहीं एक्सप्लेन करूंगी यहाँ पे, ना ही मुझे बहुत पता है, बट दिस इज बेसिकली बेस्ड ऑन द फ्रेम रेट, फ्रेम कितने फ्रेम पे हम शूट कर रहे हैं या एडिट कर रहे हैं उस पे ये डिपेंड करता है। देन हियर क्वालिटी ऑफ वीडियो लो मीडियम हाई, आप जो वीडियो एक्सपोर्ट करना चाहते हैं वो लो क्वालिटी का रखना चाहते हैं, मतलब छोटे डिवाइस पे प्ले करना है, मीडियम का रखना चाहते हैं मान लीजिए कंप्यूटर पे या डेस्कटॉप पे करना है, या हाई मतलब किसी बड़ी स्क्रीन पे, तो आप उस हिसाब से इसको चूज कर सकते हैं। सो मैं मीडियम पे रख लेती हूँ या लो पे रख लेती हूँ। दिस विल इम्पैक्ट द टाइम ऑल्सो, हाई होगा तो थोड़ा ज्यादा देर भी एक्सपोर्ट में लगा सकता है। अब हम एक्सपोर्ट वीडियो करेंगे, ये जल्दी जल्दी हो रहा है क्योंकि हमारा वीडियो 1 मिनट से भी छोटा है, तो जब आपका वीडियो थोड़ा बड़ा होगा मे बी 2 मिनट 5 मिनट, तो इट मे टेक 1/2 hour to 1 hour टू एक्सपोर्ट द वीडियो, सो डोंट वरी, दिस सिस्टम इज लाइक दैट, इवन द प्रोफेशनल व्हेन दे एडिट एंड फाइनली एक्सपोर्ट इट टेक्स सम टाइम फॉर डूइंग दिस एक्टिविटी। अब हम लोग इस वीडियो को एक बार देखेंगे, फिर अभी तक के आपके क्वेश्चंस लेंगे और अगर इसमें आपको और कुछ चीजें एडिट पूछनी है तो वो भी हम और भी बहुत सारी चीजें हम टेक्निकली यहाँ कर सकते हैं, वो भी मैं आपको फिर बताऊंगी। डन हो गया है, आई कैन गो टू माई फोल्डर एंड सी नाउ, दिस इज द ट्रायल वीडियो एसेट्स। एसेट्स हमें तब चाहिए जब हम OSP फाइल को प्ले कर रहे हैं, उसके बिना OSP फाइल भी प्ले नहीं होगी। यहीं पे आपको ट्रायल का ये रहा, ट्रायल वीडियो का ये OSP है, मतलब ओपन शॉट प्रोजेक्ट का फाइल है, ये अगर प्ले करना है तो आपको वो फोल्डर साथ में चाहिए। और ये हमारा MP4, आपको मैं यहीं पे दिखाती हूँ, दिस इज MP4 फाइल, सो आई एम गोइंग टू सॉरी दिस इज माई MP4 फाइल। तुमको ये शेजादी हो परी लोक से आ।
नोटिस कर रहे हो म्यूजिक बढ़ रहा है, क्योंकि हमने एंड ऑफ द ट्रैक पे बोला था म्यूजिक बढ़ा, तो नाउ द म्यूजिक इज एट फुल. सो दिस वे यू कैन ऑल्सो क्रिएट द कंप्लीट वीडियो. नाउ आई विल जस्ट गो टू द चैट सो दैट आई कैन सी द क्वेश्चंस एंड सपोर्ट यू देयर. ओके, yes, the video which I have edited is prepared by Stop Motion. You will be having a session on Stop Motion tomorrow. Rupinder ma'am, aapka question clear nahi hai. Crop kaise karna hai, wo humne almost aapke samne kar diya hai. Zoom in karke aap usko crop wala hi wo kaam karta hai. But otherwise, aap image ke upar jaake right click karke properties mein bhi crop kar sakte hain. What is the difference between KineMaster and OpenShot? Okay, what is the difference between your phone and my phone? So there might be some difference of options and handling, otherwise both of them are video editing tools, so there is no as such I can say a difference. Please repeat how to cut. So for cutting, sir Surendra Pal sir, aap dhyan se dekhiye screen pe left side mein jahan timeline shuru hoti hai uske just upar ek scissor bani hui hai. उस सीजर को जैसे ही आप सिलेक्ट करेंगे, अभी अनसिलेक्टेड है, एज सून एज आई एम गोइंग टू सिंगल क्लिक ये सिलेक्ट हो गई, आप देखिए. और जब मैं ट्रैक पे आऊंगी तो इट विल अपियर एज अ डॉटेड लाइन. सो दैट मींस इट इज नाउ अ कटिंग टूल फॉर मी. वेर एवर आई क्लिक वंस इट विल कट माई ट्रैक द वीडियो और द ऑडियो विच आई हैव केप्ट देयर. So I'm removing it right now. KineMaster is a mobile app and OpenShot works on PC. This is just one difference I can say, that device difference. If you compare any two software of the laptop also will have certain differences and some similarities. So there is, otherwise both works for the same this thing. Not better than PowerPoint or InShots. Sir, as I told, there are many softwares and applications. You can use them. I told you that with PowerPoint, you can create video. You can go ahead, no issues. InShots, yes, it is also very common nowadays. But both of them are proprietary. And this is open source. That is the only thing I would mention here. From where you download the sound, ma'am? So, ma'am, aapko PPT ka link mein dungi. Uske andar मैंने सारी वेबसाइट्स लिखी हुई हैं कहाँ से आपको ओपन सोर्स म्यूजिक साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे. पर अदरवाइज जमेंडो एंड बेन साउंड, अगर आप टाइप करेंगे गूगल में दोनों में से कोई भी, यू विल लैंड ऑन टू अ पोर्टल वेबसाइट. फ्रॉम देयर यू कैन डाउनलोड द पब्लिक डोमेन ऑडियो फाइल्स फॉर एनी काइंड ऑफ इफेक्ट. VN editor is good for mobile with no watermark. Sir, there are many, so I can't get into that. Sir, video resolution, output format, I have explained everything. You can now explore it, that how and the resolutions were written. You can change them as per your need. Format, we have done it in MP4, but the possibility is there for AVI also, WebM also. You can use it according to your need. क्रोमा की, ओके. वॉटरमार्क कैसे हटेगा? कौन सा वॉटरमार्क सर? इसमें तो वॉटरमार्क आता ही नहीं है. अगर वॉटरमार्क है तो वो यहाँ पे तो नहीं हटेगा, क्योंकि वो इस सॉफ्टवेयर का नहीं है. अगर वो वीडियो के अंदर आपने कहीं रिकॉर्ड किया है तो वो नहीं हट पाएगा, क्योंकि वो सेंटर में कहीं होगा, वो नहीं हटेगा. बट अदरवाइज दिस सॉफ्टवेयर विल नॉट गिव एनी वॉटरमार्क. दिस वर्क्स विदाउट द वॉटरमार्क. How to save? तो मैम फाइल बटन पे जाइए, सबसे पहले सेव प्रोजेक्ट करिए. यहाँ पे मैं एक बार क्लिक करती हूँ, ये सेव प्रोजेक्ट की ऑप्शन है. सबसे पहले प्रोजेक्ट सेव करिए, फिर एक्सपोर्ट प्रोजेक्ट करिए जब आपका पूरा कंटेंट क्रिएट हो जाए. नवनीत कौर मैम, आप भी ग्रीन स्क्रीन की बात कर रहे हो. फीचर इज देयर इन दिस? है, बिल्कुल है, क्यों नहीं है, हम वो भी ट्राई करेंगे. Doesn't work properly, ma'am. मैं आपके सामने काम कर रही हूँ तो वो तो आप थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे तो ये भी ठीक से काम करेगा.
ओके सर, वीडियो का बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपका जो एक वीडियो है उसको जो है अल्फा स्क्रीन होना पड़ेगा, उसका बैकग्राउंड नहीं होना चाहिए, तभी आप उसको दूसरे पे लगा सकते हैं। वो मैंने जैसे अभी एक इमेज लगाई थी तो आपको नीचे का वीडियो भी दिख रहा था और ऊपर का भी, उसी तरह से काम करेगा, पर एक को अल्फा स्क्रीन होना पड़ेगा ताकि वो एक बैकग्राउंड में जा सके। वो हो सकता है, मैं आपको अभी उसका भी एक डेमो दूंगी। नहीं, इसमें कोई वाटरमार्क नहीं आएगा। यू कैन ऐड एज मेनी एज ट्रैक्स फॉर दिस, 5 ऑलरेडी गिवन है। यहाँ पे जो प्लस बटन है टाइमलाइन के पास, आप उसको क्लिक करते जाएं और ट्रैक ऐड करते जाएं। सर, कोई भी एप्लीकेशन विजय जी हैंग हो जाती है, मेरे साथ ये एक बार इन द मिडल ऑफ द सेशन अब्रप्टली क्लोज हो गया, तो वो मैं नहीं कहूंगी कुछ भी उसके बारे में, बट हाँ अदरवाइज इट्स अ वेरी सिंपल एंड इजी टूल। जी बिल्कुल, इसके साथ आपको एक असाइनमेंट बनाना है, कोई भी एक छोटा सा वीडियो आप क्रिएट कर सकते हैं। मैं इस सेशन के लिए आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप लोग इसी का यूज करें। फॉर एनी अदर थिंग यू कैन डेफिनेटली गो फॉर एडिटिंग विद एनी सॉफ्टवेयर यू वॉन्ट। ओपन सोर्स इमेजेस के लिए पिक्सा बे एक पोर्टल है जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और भी बहुत सारे हैं। अगेन मेरी पीपीटी को प्लीज आप ओपन सोर्स वाली पीपीटी को रेफर कर लेना, उसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा। क्रोमा का बहुत सारा आ रहा है, तो क्रोमा के लिए मैं चलती हूँ, अभी थोड़ा सा बता देती हूँ। और दूसरा आपने पूछा था दो स्क्रीन्स, वो कैसे बैकग्राउंड कैसे चेंज होगा या बैकग्राउंड कोई और कैसे ऐड होगा, वो सारे एस्पेक्ट्स हम अभी कवर करेंगे। तो एक है हमारा कि हम चाहते हैं, मान लीजिए मैंने ये एक इमेज लिया, जहां से मुझे डालना है मैं वहां पे अपने कर्सर को सबसे पहले लेके जाऊंगी। अब आप देखेंगे कि ये क्या करती है, मैंने एक इमेज डाली है, बैकग्राउंड में आपकी वीडियो है, ऊपर ये इमेज नजर आ रही है। तो इस तरह से आपने बैकग्राउंड में डाल तो दिया बट इट इज नॉट लुकिंग नाइस। तो उसके लिए इस बटरफ्लाई का जो व्हाइट बैकग्राउंड है वो अल्फा होना चाहिए, मतलब कुछ भी नहीं होना चाहिए, देन ओनली वी कैन मर्ज टू इमेजेस। और तीसरी एक ऑप्शन आप लोग अक्सर, मेरे पास वो आता है कि हमें लोगो लगाना है अपना, मान लीजिए एससीआरटी का या स्कूल का लोगो, तो लोगो कैसे लगाएं, तो लोगो का भी आपको अल्फा इमेज मिलता है, वो ले लें अपने एक्सपर्ट से। अगर वो नहीं है तो भी, जैसे मान लीजिए मैं इसको लोगो कन्वर्ट कर रही हूँ, दिस इज एन इमेज, तो जैसे हमने जूम आउट किया था अब हम इसको जूम इन करेंगे और इसको थोड़ा सा छोटा कर देंगे। ये बहुत छोटा हो गया, और थोड़ा सा करना है और भी कर सकते हैं, क्योंकि मैं लोगो इमेजिन कर रही हूं। अब मैं इसको जहां भी रखना चाहूं आई कैन टेक इट देयर। ये मैंने यहां इसको प्लेस किया। अब आप अगर देखेंगे तो एक बस गड़बड़ है कि मैंने वीडियो पहले प्ले किया था तो वहां पे शुरू में कहीं और आएगा, ये लोगो मेरा वहां पे शिफ्ट हो गया जहां मैंने उसे प्लेस किया। तो इस तरह से दो आप बैकग्राउंड्स के साथ खेल रहे हैं, और इसीलिए मैंने ट्रैक 5 को एम्प्टी रखा था कि कोई भी आपको मान लो लोगो लगाना है या सबटाइटल्स लगाने हैं तो उसके लिए ये ट्रैक अपर ट्रैक यूज होता है, क्योंकि वो सबसे टॉप पे नजर आएगा, उसके नीचे आपका वीडियो है, फिर ऑडियो है, क्योंकि ऑडियो को नजर आने की जरूरत नहीं है। ये हमारा एक एस्पेक्ट हो गया। अब हम चलते हैं अपने दूसरे एस्पेक्ट की तरफ। तो उसके लिए मैं ऐसा करती हूँ कि एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करती हूँ जिसमें, या फिर इसी में आपको बता देती हूँ, दो वीडियोस मैं और एक्सपोर्ट करूंगी। हमने यहां से सबसे पहले इंपोर्ट किया था, अब मैं दिखाऊंगी फाइल से कैसे इंपोर्ट कर सकते हो। यहाँ पे भी अगेन वही बटन है इंपोर्ट फाइल्स, मैं इंपोर्ट फाइल्स पे गई, अपने फोल्डर में जा रही हूँ जहां मैंने अपना कंटेंट रखा है। एंड वंस आई रीच हियर तो मेरे पास ये कुछ, मैंने क्रोमा के लिए एक दो रेफरेंसेस रखे हुए हैं, वो मैं निकल लेके आती हूँ।
सो अब आप देखेंगे कि ये मेरे पास एक क्रोमा का वीडियो है. क्रोमा मींस जिसके बैकग्राउंड पे एक सिंगल कलर है जो कि ग्रीन है, उसे ग्रीन स्क्रीन भी कहते हैं, की भी कहते हैं, क्रोमा की भी कहते हैं. उस ग्रीन स्क्रीन को, बैकग्राउंड को हटा के जो भी एलिमेंट है, वो एलिमेंट हमारा टीचर हो सकता है, एक्सपेरिमेंट हो सकता है, उसकी जगह हम कोई और बैकग्राउंड को लगा देते हैं. तो ये देखिए मेरा कंटेंट ये है, एक रैबिट है जो ग्रीन स्क्रीन पे बैठा है. अब मैं मान लीजिए इसको इसके घर में रखना चाहती हूँ या कहीं गार्डन में बिठाना चाहती हूँ, तो वो मैं कर सकती हूँ. उसके लिए मुझे सबसे पहले एक बैकग्राउंड चाहिए. सो मैंने ये एक बैकग्राउंड इमेज इसके नीचे प्लेस कर दी है, क्योंकि ये बैकग्राउंड है, उसके नीचे आएगा, ऊपर नहीं आएगा. फ्रंट ग्राउंड होता तो ये उसके ऊपर आता. अब आप मेरा ये रेडी है. अब मुझे क्रोमा अप्लाई करना है अपने प्ले हेड को. जो ये प्ले हेड ब्लू आपको दिख रहा है ट्रैक के ऊपर, ब्लू विद रेड लाइन, ये प्ले हेड है. प्ले हेड को हमेशा बिगनिंग में रखिएगा जब भी आप काम करें इस तरह का. इफेक्ट्स में जाएंगे. इफेक्ट्स में एक क्रोमा की का इफेक्ट है, इसको ड्रैग करके वीडियो के ऊपर लाएंगे, इमेज पे नहीं वीडियो पे, जिसके अंदर ग्रीन स्क्रीन लगा हुआ है. जैसे ही मैंने इसको यहाँ प्लेस किया, आप देखेंगे एक सी बटन आ गया. सी बटन पे आप राइट क्लिक करेंगे, प्रॉपर्टीज आएंगी, प्रॉपर्टीज पे जाएंगे, ये आपकी प्रॉपर्टीज यहाँ पे खुल गई. की कलर, वो पूछ रहा है कि की कलर क्या है. अब मेरा तो की कलर यहाँ खुला ही नहीं हुआ है, तो मैं उसके लिए सबसे पहले इसको थोड़ा सा प्ले कर देती हूँ, हल्का सा, जिससे कि मेरा की कलर मिल जाए. मैं इस पर डबल क्लिक करती हूँ, जो ये ब्लैक बना है, यहाँ पे ऑप्शंस आ गई. यहाँ से मैं अपना कलर खुद सिलेक्ट कर सकती हूँ इनमें से. मान लीजिए मैंने ये सिलेक्ट किया या फिर यहाँ से कोई कलर सिलेक्ट किया, तो वो मेरा यहाँ पे सिलेक्टेड कलर नजर आ रहा है. अब मान लीजिए मैं इसका ग्रीन का सिमिलर कलर यहाँ सिलेक्ट करती हूँ, तो आप देखोगे काफी सिमिलर मिल गया, पर हो सकता है वो एकदम सेम ना हो. सो व्हाट आई कैन डू इज पिक स्क्रीन कलर की एक ऑप्शन है, उसको मैं सिंगल क्लिक करूंगी एंड आई विल कम टू माय स्क्रीन. यहाँ पे मैंने एक सिंगल क्लिक किया तो इसने वो कलर ले लिया. ओके, आप देखेंगे कुछ पार्ट उसका उड़ गया ऑलरेडी, बैकग्राउंड रिमूव होना शुरू हो चुका है. यहाँ पे एक फज है, फज के साथ हमें थोड़ा सा खेलना पड़ेगा, इन द सेंस कि इसकी वैल्यू को ऊपर नीचे करके चेंज करेंगे और देखेंगे कि कौन सी वैल्यू सूटेबल है. तो मैं थोड़ा सा इस वैल्यू को अभी बढ़ा रही हूँ, 5 था, मैं 30 करती हूँ, और आप देखेंगे कि मेरी बैकग्राउंड इमेज नजर आनी शुरू हो गई है. अगर मैं इसको 40 करती हूँ, ज्यादा एकदम से मैं 200 नहीं करूंगी, क्योंकि कई बार क्या होता है रैबिट ही उड़ जाएगा. जैसे मैं आपको करके दिखाती हूँ, आई डू इट 200, आप देखेंगे मेरा आधा रैबिट उड़ गया. डिपेंड्स कि कौन सा कलर उड़ा रहे हैं, उसका कितना पार्ट हमारे मेन फोकस एलिमेंट में है, उस पर डिपेंड करेगा. तो मैं 200 नहीं करूंगी, 50 करके देखती हूँ. Now I can see my rabbit is also back and most of the color is gone, but this color is here. So now I won't move further. इतने कलर को मैं यहीं रखूंगी. दोबारा से मैं सी ये क्रोमा की को सिलेक्ट करूंगी. I'll bring it again here on the same video. अब दो सी हो गए. सेकेंड सी पे जब क्लिक करूंगी अगेन ये ब्लैक आ जाएगा. इसको डबल क्लिक करके पिक स्क्रीन कलर से मैं यहाँ का ग्रीन सिलेक्ट करूंगी. ओके, एंड देन अगेन आई विल प्ले विद दिस वैल्यूज डाल के मैं इसको थोड़ा सा एनहांस करने की कोशिश करूंगी. एटी तक पहुंचा दिया, आगे ट्राई कर सकते हैं, नहीं तो बेटर है कि हम एक और बार सी को कॉल कर लें, रादर देन कि हमारा खरगोश ही उड़ना शुरू हो जाए. सो अगेन आई एम क्लिकिंग ऑन सी, pick screen color and I'm choosing this green color which is inside his leg. तो ओके, थोड़ा सा उड़ जाएगा, बाकी का मैं यहाँ से उड़ाने की कोशिश करती हूँ. काफी उड़ गया है, अब कान उड़ने शुरू हो गए, तो मैं इसको वापस 50 पे लाई. आई थिंक 45 करना पड़ेगा एंड 45 से ज्यादा ये नहीं जाएगा. इन्हीं में से किसी और सी पे मुझे थोड़ा सा और आई इनहांस. अब देखिए ये मेरा काफी हद तक क्रोमा क्लीन हो गया है.
अब मैं ये देख रही हूँ कि मेरा बैकग्राउंड लग गया, क्रोमा की इफेक्ट भी लग गया, पर मेरा रैबिट बहुत बड़ा है मेरे बैकग्राउंड के मुकाबले में, तो मैं रैबिट को चेंज करना चाहती हूँ. सो आई हैव टू केयरफुली चूज द रैबिट फॉर चेंजिंग इट. ये देखिए मेरा रैबिट छोटा हो रहा है. जो जो प्रोसेस मैंने शुरू में बताया था वही है ये. मैंने रैबिट को बहुत छोटा हो गया. थोड़ा सा बड़ा रखते हैं ताकि विजिबल रहे आपको. वंस इट इज डन, इसको मैं यहाँ पे नीचे बिठा देती हूँ जमीन पे. ठीक है, अब हम देखते हैं कि हमारा वीडियो कैसा लग रहा है. Now you can see the chroma has been fully applied. Rabbit properly move कर रहा है और अपनी जो action movement वो कर रहा था वो continue है. अब इसी में मान लीजिए मैं music add करना चाहूँ तो मैं थोड़ा सा music इसी को copy करके यहाँ पे लगा लेती हूँ. इस clip को copy करती हूँ, paste and then I bring it here. And now you see. So similarly, any audio explaining something, मान लीजिए आप टीचर हैं, पढ़ा रहे हैं, बैकग्राउंड चेंज कर दिया, all will remain same, only the background will change as per the background provided by you. इसके अलावा भी बहुत सारे फीचर्स हैं जो आप एक्सप्लोर खुद कर सकते हैं और उनसे यूज कर सकते हैं और सीख सकते हैं. आई थिंक जिनके 3-4 क्वेश्चंस थे कि क्रोमा का दिक्कत है या जो भी है वो मैं नहीं कर पा रहे, तो वो हमने अभी डेमो दे दिया. और आई होप 64-bit इज नॉट अवेलेबल फॉर डाउनलोड ऑन ऑफिशियल साइट. नहीं सर, मेरा 64-bit डाउनलोड हुआ है. हो सकता है अभी के लिए ये साइट थोड़ी डाउन हो, तो आप एक थोड़ी देर बाद ट्राई कर लीजिएगा. यू कैन डू इट. या आपका हो सकता है कनेक्टिविटी इशू होगा, इसीलिए आप नहीं डाउनलोड कर पा रहे होंगे. हाउ टू रिकॉर्ड ओन वॉइस इन द वीडियो. तो सर ऑन वॉइस वीडियो में यहाँ रिकॉर्ड नहीं होगी. आपको या तो ओपन शॉट से आप रिकॉर्ड करके ले आइए, या फिर आप अपने सॉरी ऑडेसिटी पे रिकॉर्ड कर लीजिए, या फोन पे रिकॉर्ड करके भी आप जो है कर सकते हैं, अपना ऑडियो को यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं. बट इसके अंदर ऑडियो पे वैसा रिकॉर्डिंग वाला काम आप नहीं कर सकते. सर रामपाल सर, ये आप ट्रायल एंड उस पे है, क्योंकि जब हम एक बारी में करते हैं क्रोमा की का यूज, तो कभी कभी जो हमारा कैरेक्टर है वो कलर की रेंज बढ़ाने के चक्कर में कैरेक्टर की रेंज के कलर उड़ा देता है. सो दैट इज व्हाई वी नीड टू चेंज द कलर, क्योंकि जहां पे वो रैबिट बैठा था तो वहां उसकी शेड आई तो वो कलर डार्क हो गया. अगर हम उस कलर को अलग से सिलेक्ट करते हैं तो वो रैबिट को इफेक्ट नहीं करेगा, इसीलिए हम इस तरह से अलग अलग उसको चूज कर रहे हैं. रेस्ट यू कैन ट्राई विद सिंगल ऑल्सो, नो प्रॉब्लम. So I hope, I think I've taken most of the queries and yes ma'am. Yes ma'am, the session is done from my you, side. Ma'am. You have taken all the queries ma'am. I tried. But if there is more query, I request you all to write those questions in the chat box. And we will meet again in the next session. I thank you, ma'am, for giving us so much information on this software that is called OpenShot. And you have also make us aware how to create the video resources with the help of this software. So from the bottom of my heart and from all the participants, on behalf of all participants, I thank you for taking this session.